बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भी, उम्मीद करता हूँ सब लोग देख ही रहे होंगे। दोस्तों, मैं खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह से आज आपको एक नयाब सेट दिखा रहे हैं। ये कुल टोटल 14 जानवर हैं। इसमें जो ना 3 बकरे हैं, ये सर मुल्क है, इसमें 2 बकरे हैं। इसमें मतलब से कुल टोटल आज आपको 13 जानवरों की लाट दिखा रहे हैं। इसमें 2 बकरे और 11 बकरियां हैं। बेहतरीन लाट है और क्रॉस होने वाली बकरियां दिखा रहे हैं आपको। और प्राइस में भी मेरा भाई इंतहाई मुनासिब होंगी। इसमें एक बकरा राजनपुरी है, एक जो ना अबलग बकरा है। बाकी बकरियों की क्वालिटी आप देखें, हाइट लंबाई बिल्कुल ओरिजिनल चीज़ें मेरा भैया आपको दिखा रहे हैं। लेकिन आपको पता है हर बंदा वीडियो लगाता है, लेकिन जिस तरह का माल खलील गोट फार्म पे दिखाएंगे ना, ये हर गोट फार्म पे आपको नहीं दिखाएंगे। ये मेरा भैया आप चेक कर सकते हैं, ये 2 दांत क्रॉस होने वाली बकरियाँ, ये क्रॉस हुई हुई है 2 इसमें बकरियाँ। ये बाकी चीज़ें आप देखें, ये बड़े वाली जो ना ये क्रॉस होगी, इसमें 2-3 बाकी क्रॉस होने के लायक है, ब्रीडर भी साथ में। तो जो भाई मेरा भाई पहले रब्ता करेंगे, इंशाल्लाह कार को भी करवाएंगे। अगर आपको हमारे फार्म के ऊपर विज़िट करना चाहते हैं तो बाकी मेरा भाई रब्ता नंबर हमारा स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं, तो आप ही नंबरों पर रब्ता करें, कॉल करें, व्हाट्सएप करें। इंशाल्लाह आप हमारे फार्म पे आएँ या कार को भी आप मंगवाएं। बाकी मेरा भाई जो इनका रेट है वो भी इसी वीडियो में बताएंगे, और जो इनका प्रॉपर फ़ायदा है और जो इनका प्रॉपर ख़र्चा है वो भी इसी वीडियो में आपको लाजमी बताएंगे। इसमें नस्ल जो ना राजनपुरी है, और ये बाकी शेरा प्रिंट की नस्लें डाली हुई हैं, ठीक है, बिल्कुल खूबसूरत है। बाकी सारे जानवर मेरा भी आपको एक एक करके दिखाएंगे ना, आपको सारे सही माने में नज़र आएंगे, ठीक है। तो बाकी इनकी क्वालिटी और चेहरे आप देख रहे हैं। इसमें 2-3 जो ना अबलक और शेरा प्रिंट में, बाकी सारे गुलाबी हैं जानवर माशाल्लाह से। 2 बकरे और 13 बकरियाँ। बाकी रेट में भी इसी वीडियो में बताएंगे, और इनका जो प्रॉपर फ़ायदा और जिनका प्रॉपर ख़र्चा है वो भी आपको बताएंगे। तो बाकी यार हम भी आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं। बाकी आप दोस्तों ने हमारी हौसला अफजाई के लिए आपने एक प्यारा सा लाइक भी कर देना है, कमेंट भी करना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे लाजमी शेयर करना है। लेकिन ये चीज़ें देखें, आपको पता है हर बंदा वीडियो लगाता है, लेकिन जिस तरह का माल आपको खलील गोट फार्म पे दिखाएंगे ना, इस तरह का माल हर गोट फार्म पे आपको नहीं मिलेगा। लेकिन ये इनकी क्वालिटी और चेहरे आप देखें, इकट्ठे करा रही यार, ये शेरा प्रिंट की है, बाकी सारे गुलाबी है माशाल्लाह से। तो बाकी गोट फार्मिंग करें माशाल्लाह से, इसमें बरकत है और सुन्नत वाला काम है। बकरियां रखना नबी पाक, ये देखिए इनके चेहरे भी और इनकी क्वालिटी आप देखें, छोड़े ये देखिए माशाल्लाह से। ये नयाब सेट है, बाकी रेट में भी इंतहाई मुनासिब देंगे। ये देखिए मेरा भाई इनका रेट भी आपको बताएंगे। सारे जानवर आपको एक एक करके दिखाएं, तो जो भी पहले रब्ता करेंगे इंशाल्लाह ये जानवर आपको मिल जाएंगे। बेहतरीन लाट है, चीज़ें भी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है माशाल्लाह से, प्योर शेरा प्रिंट के, ठीक है। बाकी ये देख सकते हैं, बाकी अगर आप पूरी लार खरीदेंगे वो आपको इंशाल्लाह मुनासिब और जायज़ देंगे। और ये बाकी आके इनके फेस दिखा के ना, फिर मैं इनका रेट बता के ना आपको एक एक करके सारे जानवर दिखा देंगे। बाकी गुलाबी चीज़ें, इनके चेहरे भी देखें, ये 4 जो है इसमें क्रॉस हुई है, बाकी क्रॉस होने के लायक हैं। लेकिन चीज़ें भी आप देखें बिल्कुल मुनासिब प्राइस देंगे। और ये मेरा भाई पूरी लार की जो प्राइस है ना, और ये बाकी माशाल्लाह से अगर आप ये पूरी लार लेना चाहते हैं, दो बकरे और 11 बकरियां, ये फाइनल प्राइस ही आप दोस्तों को पूरी लाट मिलेगी 2,34,000 रुपये की, ठीक है। आपको 18,000 रुपये की एक बकरी दे रहे हैं, और ये क्रॉस होने वाली बड़ी बकरियां 25-25 हज़ार वाली, ये भी आपको 18,000 में दे रहे हैं। बिल्कुल नयाब किस्म की लाट है, जितना आप पहले रब्ता करेंगे ये आपको मिल जाएंगे। और इनका जो प्रॉपर फ़ायदा है ना, ये भी क्रॉस होने के लायक है, ये देखिए। और मेरा भाई जो इनका प्रॉपर फ़ायदा, अगर आप ये लेते हैं ना 18,000 रुपये की, 6 महीने के बाद ये 50 से 60,000 रुपये की आप सेल करेंगे जब क्रॉस हो जाती है, ठीक है। तो बाकी जल्दी से मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा ना बन जाए, ठीक है मेरा भैया देख लें। और ये मसला से मैं आप दोस्तों को एक एक करके दिखा देता हूँ। अगर आपको 1-2 चाहिए ना, उनकी प्राइस अलग से होगी, लेकिन आपको 1-2 भी मिल जाएंगे। और ये नंबर 1 पे आ रही महिला से प्योर गुलाबी, इसकी हाइट देखे, लंबाई, दांतों में ये 2 दांत होने के लिए 12 महीने इसकी एज है, और ये क्रॉस हो गया, ठीक है। ये नंबर 1 पे आ रही है। अब आपको 2 नंबर दिखाता हूँ, चेक मंजवाए। और ये अलहमद से नंबर आ रही है 2 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है, लेकिन हर बंदा वीडियो लगाता है, लेकिन एक एक करके सिर्फ आपको खलील गोट फार्म पे दिखाएंगे ये, ठीक है। ये 2 नंबर पे आ रही है। अब आपको 3 नंबर दिखाता हूँ, चेक पंजा। और ये अलहमद से नंबर आ रही है 3 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें, प्योर गुलाबी बड़े साइज़ की बकरी है माशाल्लाह से। ये 3 नंबर पर आ रही है, इसकी क्वालिटी आप देख लें, एक से बढ़कर एक चीज़ होगी, ठीक है। ये क्रॉस होगी है, जो थैली बनानी शुरू कर दी उन्होंने, ठीक है। ये 3 नंबर पे आ रही है। अब आपको 4 नंबर दिखाता हूँ, चेक। बाकी अलहमद से नंबर आ रही है 4 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखिए बिल्कुल नयाब और बड़े साइज़ की पट्टें दिखा रहे हैं, लेकिन आपको पता है इसी ऑफ़र आपको बार बार नहीं मिलेगी, ठीक है। ये 3 नंबर पे आ रही है, और ये सॉरी तो ये 4 नंबर पर, चेक पाएँ भाई। और ये अलहमद से नंबर आ रही है 5 के ऊपर, ठीक है। ये अलहमद से नंबर आ रही है 5 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखिए बिल्कुल खूबसूरत है, ये देखिए प्योर गुलाबी है, छोटे छोटे सींगे हैं, ओरिजिनल चीज़ है, ठीक है। ये 5 नंबर, लेकिन 13-14 हज़ार वाली मिल जाती है, लेकिन वो 5-6 महीने, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं के लिए ये क्रॉस होने के लायक है, ठीक है। अब आपको 6 नंबर दिखाता हूँ, बन जाना भाई।
और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है 6 के ऊपर पट्टी। इसकी भी क्वालिटी आप देखिए बिल्कुल खूबसूरत है, सारी मोनी है, इसमें कोई सिंग वाली एक आध सिंग वाली, बाकी सारी मोनी है। ये नंबर आ रही है 7 के ऊपर, ठीक है। अब आपको 8 नंबर दिखाता हूँ, चेक में। ये सर तो ये 6 नंबर पर ही, अब आपको 7 नंबर दिखाता हूँ, चेक में। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है 7 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखिए बिल्कुल खूबसूरत है, छोटे छोटे सिंग है, प्योर गुलाबी है। आज आपको मुनासिब प्राइस दे रहे हैं, ठीक है। ये 7 नंबर पे आ रही है, चेक कर लें, चेक में। अब आपको 8 नंबर दिखाते हैं। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर आ रही है 8 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है माशाल्लाह से, हाइट लंबाई देखिए प्योर शेरा प्रिंट की। अगर आप ये अकेली लेंगे ना, ये आपको 25,000 रुपये की मिलेगी, ठीक है। ये 8 नंबर पे आ रही है, अब आपको 9 नंबर दिखाता हूँ। और ये मेरा भी नंबर आ रही है 9 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें, अगर आप जोड़ी लेना चाहते हैं ना, तो फाइनल प्राइस ये जोड़ी आपको मिलेगी 45,000 रुपये की। अगर सारी लाट लेते ना तो वो आपको 18,000 के हिसाब से सारी लाट, लेकिन अगर एक दो लेंगे ना फिर उनकी प्राइस अलग से होगी, ठीक है। तो अब आपको जनाब मैं वो दिखाता हूँ 10 नंबर, ये 9 नंबर, 8 नंबर ये, और ये 9 नंबर है। अब 10 नंबर दिखाता हूँ। और ये मेरा भी नंबर आ रही है 10 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है और गुलाबी बड़े साइज़ में, ठीक है। ये 10 नंबर पे आ रही है। ये इसका चेहरा आप देख लें, नकूड़ा तोता फेस बिल्कुल खूबसूरत है। ये 10 नंबर पे, चेक में। और ये मेरा भाई नंबर आ रही है 11 के ऊपर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत किस्म की लाट है, तो जो भी पल रब्ता करके उसको देंगे। ये 11 नंबर पे आ रही है। अब आपको 12 नंबर दिखाता हूँ, बकरे। ये 11 नंबर बकरी आ रही है, 2 बकरे रहेंगे, वो दिखाते हैं आपको। और ये मेरा भाई नंबर आ रहा है 12 के ऊपर, ब्रीडर, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है, प्योर गुलाबी बच्चा है। ये इसका चेहरा आप देख लें। ये 12 नंबर बकरा अकेला कम से कम 25,000 रुपये का है, ठीक है। ये भी 8 महीने का है, पंजाड़े। और ये बाकी नंबर आ रहा है माशाल्लाह से 13 के ऊपर, ब्रीडर। ये भी है, क्वालिटी आप देखिए अबलग प्रिंट का बकरा एक डाला, एक राजनपुरी का, ठीक है। तो बाकी मेरा भी पूरी लाट मैं आप दोस्तों को एक जगह पे दिखाता हूँ। और ये देख सकते हैं माशाल्लाह से पूरी लाट मैं आप दोस्तों को एक जगह पे चला के दिखा देता हूँ। ये कुल टोटल जना 13 जानवर है। फाइनल प्राइस ये आप दोस्तों को पूरी लाट मिलेगी 2,34,000 रुपये की, ठीक है। 2 शेरा प्रिंट वाली है माशाल्लाह से, बिल्कुल खूबसूरत किस्म की लाट है, ठीक है। तो बाकी वीडियो को यही खत्म करते हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़, लाइक शेयर ज़रूर करना। ये देखिए।